हेलो दोस्तों, आरसेफी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आप जो ये टूल्स देख रहे हैं ये बहुत ही कमाल का टूल है और सभी घरों में जरूर होना चाहिए। इससे आपके घंटों में होने वाले काम मिनटों में हो जाएंगे और ये आपके पैसे भी बचाएगा। तो आगे इसका यूज कैसे करना है चलिए हम आपको बताते हैं। तो जैसे आप ये टूल्स देख रहे हैं, मेरे हाथ में है एक स्प्रे और इस स्प्रे का कैसे इस्तेमाल करना है मैं आपको बताता हूँ। तो आप देख रहे होंगे इस स्प्रे में हमारे आगे की साइड जो है 5 नोजल लगे हैं और ये नोजल किस तरीके से काम करते हैं हम आपको बताते हैं। तो आप देख रहे होंगे जैसे ये हमारा ये वाला नोजल है, ये शावर है, इसमें फार टाइप की निकलती है और ये गार्डनिंग के काम के लिए काफी यूज में आता है और ये काफी बेहतर तरीके से काम करता है और इसका प्रेशर भी काफी हाई है। और आप जब भी गार्डन में पानी डालते हैं तो पेड़ों पे अच्छी तरीके से पानी नहीं लग पाता है और पेड़ जो हमारे ऊपर से सूखे रहते हैं या जैसे कीड़े वगैरह जो लग जाते हैं तो उनके लिए काफी बेहतर होता है ये स्प्रे से जो है पेड़ों में लगने वाली धूल भी आसानी से साफ हो जाती है और पेड़ बड़े हरे भरे दिखते हैं। तो ये शावर काफी यूज के लिए बहुत ही अच्छा है और ये गार्डन के लिए तो काफी बेहतर है। तो इसका इस्तेमाल आप गार्डन में कर सकते हैं। और सेकंड हमारे पास है ये जेड स्प्रे। ये काफी बेहतर स्प्रे है। आप जब भी मार्केट में जो है अपनी बाइक या कोई भी चीज अगर आप धुलाने जाते हैं तो आपसे 100 से 200 रुपए आराम से ले लिए जाते हैं। तो आप 100-200 रुपए भी आराम से बचा सकते हैं। ये जेड स्प्रे काफी बेहतर काम करता है। ये सफाई के लिए काफी अच्छा रहता है और इससे सफाई करने से आपको जो है पैसे भी बचेंगे। और ये आप और नोजल भी देख रहे होंगे तो ये तीसरे नंबर का जो होल है ये बिल्कुल स्ट्रेट मोटी धार निकलती है इससे। तो आपको कहीं पे जैसे ज्यादा पानी की जरूरत पड़े तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये सेकंड में इसमें 2 फुहारे टाइप के निकलते हैं, 2 लाइनें, यानी कि 2 पोर्शन में पानी निकलता है। तो आप इसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और ये 5वां जो है इसमें फुहार टाइप की निकलती है, यानी कि चारों तरफ को जो हाई प्रेशर टाइप का निकलता है। ये काफी बेहतर तरीके से काम करते हैं। और आप में इसमें एक चीज और भी है, आप ये देख रहे होंगे ये हमारे हाथ में जो नोजल है ये देख रहे होंगे आप, इसमें इस तरीके से आप अगर मान लो इसे काफी देर तक अगर नहीं पकड़ना चाहते हैं तो आपके ये ऑप्शन भी है। ये देखिए आप इस तरीके से इसको लॉक कर सकते हैं। तो इसको लॉक करने के बाद आपको इसको लगातार दबाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और इसमें एक चीज और भी होती है, ये देखिए इसमें आप ये देख रहे होंगे, ये नट देख रहे होंगे प्लास्टिक का। ये नट इसका क्या यूज है? इसका यूज है आपका, ये देखिए इस तरीके से अगर आप इसको टाइट कर देंगे और जब भी आप खींचेंगे तो आपके ये फारों से जो है ये 5 में से आप जो भी यूज कर रहे हैं इसमें से काफी अच्छा प्रेशर निकलेगा, यानी कि पानी का फोर्स बढ़ाने के लिए यूज होता है इसका। और अगर पानी का फोर्स आपको घटाना है तो आप इस तरीके से इसको यूज कर दें, आपका पानी का फोर्स घट जाएगा। तो इसको इस्तेमाल करना काफी ईजी है। आपको देख ही रहे होंगे इसमें आपको आराम से इजी तरीके से पाइप लगा देना है और पानी के टैंक में आप लगा दीजिए। अगर पानी का टैंक आपका ज्यादा हाइट पे नहीं भी रखा है तो इसमें काफी अच्छा प्रेशर आता है और ये बेहतर तरीके से काम करता है। इसको हम आपको ट्राई करके भी दिखाते हैं कि ये नोजल हमारे किस किस तरीके से काम करते हैं और किस तरीके का प्रेशर देते हैं। हम इसको भी एडजस्टिंग को भी आपको दिखाएंगे, प्रेशर कैसा आता है इसको घटाने बढ़ाने के बाद। तो चलिए हम इसका आपको डेमो करके दिखाते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको जो है इसका नोजल ये पीछे का निकाल लेना है और पाइप में अच्छी तरीके से इसको लगा देना है। इस तरीके से लगाने के बाद आपको सही तरीके से टाइट करना है, वरना पानी आप लीकेज होगा और आपका सही तरीके से फोर्स नहीं आ पाएगा पानी का। पाइप में पानी चालू कर दिया है और हम आपको इसको ट्राई करके दिखाते हैं। तो देखिए सबसे पहले हमने जो यूज कर रहे हैं, जो बाइक या कार धोने में जो प्रेशर का इस्तेमाल होता है, हम आपको सबसे पहले उसकी ट्राई करके दिखाते हैं। तो देखिए इसका प्रेशर काफी तेज है, देखिए ये देखिए काफी तेज प्रेशर है इसका। गाड़ी या कार या कोई भी आप अगर धोना चाहते हैं तो काफ़ी अच्छा प्रेशर आता है इसमें। और इसमें प्रेशर बढ़ाने के लिए आपको हमने बताया था कि पीछे वाला नट जो है इसको आप थोड़ा टाइट कर दें तो इसका प्रेशर बढ़ जाता है। ये देखिए इसको थोड़ा आपने टाइट कर देना है, उससे पानी का फोर्स जो है आपका बढ़ जाएगा, तो इससे प्रेशर और तेज आएगा। अब हम इसमें आपको पेड़ों में जो शावर वाला यूज करके दिखाते हैं। ये देखिए काफ़ी अच्छा प्रेशर है और इससे पेड़ बड़े अच्छी तरीके से साफ हो जाते हैं, जिससे सारी गंदगी निकल जाती है और जड़ों को भी काफ़ी बेहतर तरीके से इससे पानी मिल जाता है। ये देखिए अभी हम इसको तीसरा कोन वाला इस्तेमाल करके दिखाते हैं। देखिए आप देख रहे होंगे इससे बीच को छोड़कर बाकी चारों साइडों में काफी अच्छा प्रेशर निकलता है। ये भी कार धोने में आप जैसे ऊपर शीशा या फ्रंट शीशे पे अगर आपसे पानी मारना चाहे तो काफी बेहतर काम करता है ये आपका हाई प्रेशर की जगह। अभी देखिए फ्लेट वाला, ये फ्लेट इसमें मोटी धार निकलती है और बिल्कुल स्ट्रेट निकलती है। ये सफाई या पेड़ों की जड़ों में जैसे पानी आपको डालना हो तो दूर से आप इसमें डाल सकते हैं, काफी अच्छा है। और शावर का इस्तेमाल आपको पेड़ों के ऊपर करना चाहिए। फ्यूल वाला आप देख रहे हो और इससे मोटी धार निकलती है, काफी तेज निकलती है। और आपको हम एक चीज़ और दिखाते हैं कि हमारा जो इतना बढ़िया प्रेशर आ रहा है, जबकि हमारी टंकी कोई ज़्यादा हाइट पे नहीं रखी है, हम ये चीज़ भी आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए हमारा ये नल लगा है और ये इसमें देखिए टंकी हमारी थोड़ी सी हाइट पे ये रखी है। तो अगर ये ज़्यादा हाइट पे होता तो इसका प्रेशर और ज़्यादा हाई आता है। थोड़ी सी हाइट पे भी रखा भी अगर आपकी टंकी है तो काफ़ी अच्छा प्रेशर देती है। तो ये आज की वीडियो आपको कैसी लगी है और इस टूल्स के बारे में आपको जान के कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताएं। और आप किस टाइप के और टूल्स के बारे में जानना चाहते हैं हमें जरूर बताएं। तो आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।